अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, अपना पाकिस्तान यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद जी। दोस्तों वीरों वास्ते मैसी फरगूसन का 260 टर्बो लैके आए जी। 2013 मॉडल है, बहुत शानदार कंडीशन, टोटल जैनवन ट्रैक्टर है जी। दोस्तों वीरों, इस दी डिटेल तो पहले तुहानूं दस देवां, अगर किसी दोस्त नूं ट्रैक्टर पसंद आवे तो मालक नाल राबते वास्ते वीडियो की डिस्क्रिप्शन च ट्रैक्टर के मालक का राबता नंबर मैं लिख दांगा। उत्थों वेख के ते जिहड़े दोस्त नूं ट्रैक्टर पसंद आवे ਉਹ ਮਾਲਕ ਨਾਲ ਰਾਬਤਾ ਕਰਕੇ ਟਰੈਕਟਰ ਆਪਣੀ ਸਮਝ ਬੂਝ ਨਾਲ ਖਰੀਦ ਸਕਦਾ। ਤੇ ਦੋਸਤੋ ਵੀਰੋ, ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਇਹਦੀ ਡਿਟੇਲ ਸਾਰੀ ਦੇ ਦਿੰਨਾ। ਦੋਸਤੋ, ਮਾਲਕ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਸਾਰਾ ਟਰੈਕਟਰ ਜੈਨਵਨ ਆ, ਕਲਰ ਵਾਈਜ਼ ਪੂਰਾ 14 ਆਨੇ ਆ, ਚੇਸੀ ਦਾ ਰੰਗ 14 ਆਨੇ ਆ, ਇੰਜਨ ਇਹਦਾ ਫੁੱਲ ਟਾਈਟ ਆ, ਅੱਛੀ ਕੰਡੀਸ਼ਨ 'ਚ ਇੰਜਨ ਆ ਇਹਦਾ। ਇਹਦੀ ਚੇਸੀ ਦਾ ਰੰਗ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਗੇਅਰ ਬੇਆਵਾਜ਼ ਆ, बिल्कुल साफ सुथरा, पिछू भी बिल्कुल ठीक ठाक है ट्रैक्टर जी। यह जी दूसरी साइड का चेसी का रंग वेख लो, सुक्का ट्रैक्टर आ, कोई लीकेज शिकेज वाला ट्रैक्टर नहीं है, बहुत न्यू कंडीशन में ट्रैक्टर आ, खूबसूरत लुक में ट्रैक्टर आ। टायरों की कंडीशन 12 आने है, मरगाडां की कंडीशन 14 आने है। यह टायरों की तुसीं कंडीशन वेख सकते हो दोस्तों वीरो। बाकी अच्छा ट्रैक्टर आ। यह बैक साइड तो ये लिंकां, बैक साइड तो चेसी का रंग साफ सुथरा ट्रैक्टर और न्यू कंडीशन तो लाहौर सिटी का नंबर लगा, रायवेंड सिटी अवेलेबल आ। तो दोस्तों वीरों नूं इहदी मालक की डिमांड भी मैं दस दिना। दोस्तों वीरों, इस 2013 मॉडल ट्रैक्टर की मालक डिमांड 7.5 लाख रुपया कर रहे हैं। मौके पर कमी पेशी हो सकती है। अगर दोस्त वीर नूं किसी नूं पसंद आवे तो मालक नाल अपनी समझ बूझ नाल ट्रैक्टर खरीद सकदा। छत लगी ट्रैक्टर नूं, सोहना लुक विच ट्रैक्टर आ, न्यू कंडीशन ट्रैक्टर लग रहा। बाकी तुसीं अपनी समझ बूझ नाल खरीदना। तो दोस्तों वीरां नूं गुजारिश आ, मेरे चैनल नूं लाइक सबसक्राइब शेयर जरूर करियो। मैं तुहानूं इसी तरह के मुनासिब कीमत ते अच्छे ट्रैक्टर जिहड़ी उन्हां दी वीडियो अपलोड करता रहांगा। इसी तरह मैनूं अगली वीडियो तक इजाज़त दे दिओ। अल्लाह हाफिज़।